www.attableek.com, the reviver of Iman. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Amma ba'du fa'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wallahu bima ta'maluna khabir. صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم علماء امتي كمثل النجوم او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم یہ ایک حدیث میں نے اس وقت آپ کے سامنے پڑھی ہے اور سب اس حدیث کو جانتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کے علماء کو ستاروں کے ساتھ تشبیہ دی ہیں. کم اصل النجوم, فصاحت اور بلاغت کی کتاب لکھنے والے لکھتے ہیں کہ یہاں دو حرف استعمال کیے گئے, کاف کا بھی استعمال ہے اور مسلہ کا بھی استعمال ہے. اللہ تعالیٰ کی صفت کے باب میں بھی آیا ہے لیس کمثلہ شیء, تو وہاں سوال کرتے ہیں کہ بھئی یہ دو حرف کے استعمال کرنے کی کیا وجہ ہے. تو بلاغت کی کتابوں کے اندر میں لکھا ہے کہ کاف بھی تشبیہ کے لیے آتا ہے, مسل بھی تشبیہ کے لیے آتا ہے. البتہ دونوں کے درمیان کے اندر میں فرق یہ ہے کہ مسل جو ہے وہ کلیات کی تشبیہ کے لیے آتا ہے اور کاف جو ہے وہ جزئیات کی تشبیہ کے لیے آتا ہے. تو آیت کا خلاصہ یہ نکلا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کلیات میں بھی کوئی مشابہ نہیں اور جزئیات کے اندر میں بھی کوئی مشابہ نہیں. یہ جو حدیث میں نے پڑھی جس میں بتایا گیا کہ میری امت کے علماء کی مثال ستاروں کی طرح ہیں, یہاں پر بھی آپ نے دو حرف استعمال کیے. ہمارے مدارس میں بلاغت کے موضوع پر جو کتابیں پڑھائی جاتی ہیں ان میں دو کتابیں پڑھائی جاتی ہیں, ایک سفینۃ البلغاء ہے, شاید آپ کے یہاں پر بھی یہی ہیں, اور دوسرے نمبر کے اوپر میں مختصر المعانی ہے. ہمارے یہاں دارالعلوم زکریہ میں مصر کے دو بڑے ادیب کی جو کتاب ہے علی الجارم اور مصطفیٰ امین, ان کی کتاب پڑھائی جاتی ہے البلاغۃ الواضحہ. ہمارے یہاں مختصر المعانی اور سفینۃ البلغاء کو نہیں پڑھایا جاتا ہے. تو ان کتابوں کے اندر میں آپ نے پڑھا کہ بھئی علماء ان کو ستاروں کے ساتھ تشبیہ دی گئی, تو ظاہری بات ہے کہ علماء کا نام رکھا جاتا ہے مشبہ اور ستاروں کا نام رکھا جاتا ہے مشبہ بھی, اور کاف اور مسلہ جو دونوں لفظ ہیں اس کا نام رکھا جاتا ہے اداۃ تشبیہ. تو یہ سبق ہے تھوڑی دیر کے لیے بلاغت الواضحہ کا, تاکہ سب کو یاد ہو جائے علماء ہوتے ہیں تو وہی اصطلاحات اگر استعمال کی جائیں تو بات کا سمجھنا آسان ہو جاتا ہے. پھر آپ نے پڑھا کہ تشبیہ کے بہت سارے اقسام ہیں, مرسل ہیں, مجمل ہیں, موقد ہیں, مفصل ہیں, بلیغ ہیں, مقلوب ہیں, ضمنی ہیں, تمثیل ہیں, یہ سارے کے سارے اس کے اقسام ہیں. تو حدیث میں علماء کو مشبہ قرار دیا اور ستاروں کو مشبہ بھی قرار دیا, لیکن آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وجہ تشبیہ کو نہیں بتلایا کہ وجہ تشبیہ کیا ہے, کیا وجہ ہے علماء کو ستاروں کے ساتھ تشبیہ دینے کی. قرآن میں اس کی بہت ساری مثالیں ہیں کہ جس میں مشبہ اور مشبہ بھی کو تو ذکر کیا لیکن وجہ تشبیہ کو نہیں. مثلا دوسرے پارے کی مشہور آیت کریمہ ہے ہن لباس لکم وَأَنْتُمْ لِبَاسُ لَهُنَّ, یہاں پر بھی ہن جو ہیں وہ مشبہ ہے, لباس المشبہ بھی ہے, انتم جو ہیں وہ بھی مشبہ ہے اور لباس جو ہیں وہ بھی مشبہ بھی ہے. حدیث اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ مرد عورت کے لیے لباس کا درجہ رکھتا ہے, عورت جو ہیں وہ مرد کے لیے لباس کا درجہ رکھتی ہیں. یہاں پر بھی صرف مشبہ اور مشبہ بھی کو ذکر کیا, اداۃ تشبیہ کو بھی ذکر نہیں کیا, وجہ تشبیہ کو بھی نہیں. اور اداۃ تشبیہ اور وجہ تشبیہ جب دونوں کو حذف کر دیا جائے تو کلام کے اندر میں قوت پیدا کرنے کے لیے ان دونوں کو حذف کیا جاتا ہے اور ایسی تشبیہ کا نام رکھا جاتا ہے تشبیہ بلیغ. تو یہ کہا کہ مرد جو ہیں
वो औरत के लिए लिबास हैं और औरत जो है वो मर्द के लिए लिबास हैं। अब यहाँ भी सवाल है कि भाई लिबास के साथ तशबीह दी गई, लेकिन वजह तशबीह क्या है, कुरान ने उसको जिक्र नहीं किया। कुरान मजीद का अपना एक तर्ज है कि कुरान मजीद बहुत सी बातों को मुखातब की फहम के ऊपर में छोड़ देता है। कुरान मजीद जो है वो बलीग तरीन किताब है, लिहाजा वो पूरी बात बयान नहीं करता है, आधी बात बयान करता है, आधी बात को मुखातब की फहम पर छोड़ देता है, जिसको हमारे उर्दू में कहा जाता है तू हदीस मुफस्सल अजी मुजमल बिखा, के इजमाली तौर पर हमने बयान किया, आगे की बात को आप समझ लें। कुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क तुतिल मुल्क मन तशा वतन्ज़िउल मुल्क मन तशा वतुइज़्ज़ु मन तशा वतुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर। इसके बाद कहा कि खैर आपके हाथ में है, तो सवाल पैदा होता था कि फिर शर किसके हाथ में है, तो उसको बताया नहीं, बस इतना बताया कि बियदिकल खैर, यहां से आप समझ लो कि जो खैर का मालिक है शर भी सारा का सारा उसके इख्तियार में है, लेकिन बताया नहीं गया क्यों, यानी तरकन अला फहम المخاطب, मुखातब की फहम के ऊपर में इसको छोड़ दिया। यहां भी उलमा ने कहा कि लिबास के साथ क्यों तशबीह दी गई, तो तकरीबन पांच बातें तफसीर की किताबों में लिखी हैं। मुझे तो हदीस समझाना है, लेकिन कोई भी बात अगर समझना हो तो जब कई चीजों को मिलाया जाता है तो उसके बाद बात का समझना आसान हो जाता है। उलमा ने फरमाया कि लिबास जो है एक ऐसी चीज है कि इसके बगैर इंसान की जिंदगी नहीं गुजर सकती है, इसलिए कहा गया कि औरत के बगैर भी आदमी की जिंदगी नहीं बसर हो सकती है। वहां जब मैं तलबा को ये बात समझाता हूं तो कहता हूं कि अंग्रेजी जबान वालों ने यहां ही से चोरी की और उन्होंने कहा कि नो वाइफ नो लाइफ, वाइफ नहीं है तो फिर आया कि नहीं लाइफ भी नहीं है। ये उन्होंने कहां से निकाला, ये कुरान की आयत से उन्होंने निकाला कि लिबास के बगैर आदमी नहीं रह सकता है, इसी तरीके से आदमी बीवी के बगैर भी नहीं रह सकता है। और हम और आप उलमा सब जानते हैं लिला के लिए तकफील इशारा कौन रह सकता है 40 दिन, तो मेरे इशारों को सब समझ रहे हैं। अच्छा, दूसरे नंबर पर कहा कि लिबास का काम है छुपाना, लिबास का काम छुपाने का होता है, तो कहा मर्द का कमाल ये होता है कि वो बीवी के किसी ऐप को जाहिर नहीं करता, और बीवी जो है वो कभी अपने मर्द के और अपने शोहर के ऐप को जाहिर नहीं करती, क्योंकि इसका काम छुपाने का है लिबास का काम, और तुम्हें लिबास कहा गया है तो तरफैन की तरफ से मामला होना चाहिए कि वो न इसके ऐप को लोगों के सामने लाएं और न वो उसके ऐप को लोगों के सामने लाएं। मिश्कात की शरह मिलकात में एक हदीस आती है जिल्द सानी में, हदीस का मजमून तो ऊपर है, उसके बाद एक इबादत का टुकड़ा आता है सुम वाअज़हुम फी ज़हकिहिम मिन दरतते दुआ दरा ता और ता, दरत दरत के माने आते हैं खुरूज री, हवा का निकलना, जैसे अभी हम बैठे हुए हैं किसी का वजू टूट जाए तो इसका नाम रखा जाता है जरत। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा थे और मजलिस के अंदर में एक साहब का वजू टूट गया, तो बाकी साहब आए किराम इसके ऊपर में तबस्सुम करने लगे, मुस्कुराने लगे, और तबस्सुम और मुस्कुराहट के बाद उसने ज़हक का दर्जा इख्तियार कर लिया, यानी आवाज बुलंद होने लगी। तो आपने तंबीह फरमाई लेमा यज़हकुम अहदुकुम मिम्मा यफ़अलु, कि तुम में का एक आदमी क्यों हंसता है एक ऐसे काम के करने की वजह से जो गैर इख्तियारी तौर पर हमारे भाई से हो गया। ये कोई हंसने का मौका नहीं है, इसलिए कि ये तो गैर इख्तियारी चीज है, तबीयी चीज है, फितरी चीज है। ये हदीस की जहां वजाहत की है मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह अलैह ने, तो वहां दो वाकये लिखे हैं, लेकिन मुझे चूंकि वो हदीस को भी समझाना है तो उसमें से सिर्फ एक को, ये बात समझाने के लिए कि जो कहा गया कि लिबास का जो काम होता है, ये लिबास का काम एक दूसरे के अयूब के छुपाने का होता है।
وہاں ملا علی قاری رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ اراد الرجل ان یطلق امراته، ایک آدمی نے اپنی بیوی کو طلاق دینے کا ارادہ کیا، ثم سئل، اس سے پوچھا گیا، لماذا تطلق امراتك، آپ اپنی بیوی کو کیوں طلاق دیتے ہیں؟ جیسے عام طور پر ہم بھی پوچھتے ہیں کہ بھائی کیا پرابلم ہے کہ آپ طلاق دیتے ہیں، تو ہماری یہاں تو اے ٹو زیڈ پھر بیان کرتے ہیں، متن نہیں بیان کرتے ہیں، ہنسیاں بھی لگاتے ہیں، شرح بھی آئے کہ نہیں کیا کرتے ہیں، اور یہاں اس آدمی سے پوچھا گیا کہ آپ اپنی بیوی کو کیوں طلاق دیتے ہیں، تو اس نے کیا کہا، کیف اذکر عیب زوجتی، میں کیوں میری بیوی کا عیب بیان کروں؟ یہ وہی ہے کہ لباس، اس کے معنی چھپانے کا. اس کے بعد کہتے ہیں ثم طلقها، بعد میں اس نے طلاق تو دے دی، پھر طلاق دینے کے بعد اس سے پوچھا گیا کہ لماذا طلقت امرأتك، آپ نے کیوں اپنی بیوی کو طلاق دے دی؟ تو اس نے جواب میں کیا کہا، لماذا اذکر عیب امرأت اجنبیت، میں کیوں پرائی عورت کا عیب بیان کروں؟ اس لیے کہ قصہ تو ختم ہو گیا، اب میرے اور اس کے درمیان کا جو رشتہ تھا وہ تو ختم ہو گیا، اب حبلها علی غاربها، اس کی رسی اس کے گردن کے اوپر میں، مجھے اس کو بیان کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ دیکھو اس میں یہ بات ہمیں سمجھائی گئی. اچھا وہاں واقعہ لکھا ہے حاتم اسم کا، حاتم، حاتم تو ان کا نام تھا، اسم و عربی زبان میں سب جانتے ہیں اس کے معنی ہیئرنگ پرابلم، جس آدمی کو سننے کی تکلیف ہو اس کو اسمو کہتے ہیں، بہرا کہتے ہیں. یعنی یہ چیز کتنی اہم ہے، کسی کے عیب کو چھپانا اور کسی کے عیب کے اوپر میں پردہ ڈالنا. ملا علی قاری واقعہ لکھتے ہیں کہ حاتم اسم کے پاس ایک عورت نے اپوائنٹمنٹ کیا کہ مجھے اپنے ذاتی کام کے مشورے کے سلسلے میں آپ کے یہاں آنا ہے، تو آپ مجھے کوئی وقت دے دیجئے، آگے اور ایک دو باتیں آ جائے گی. یہاں سے ایک بات یہ بھی سمجھ میں آئی کہ علماء جو ہوتے ہیں، علماء پورے معاشرے پر، سوسائٹی پر، کمیونٹی پر ان کا کنٹرول ہوتا ہے کہ لوگ اپنے چھوٹے چھوٹے کام میں بھی، دینی ہو یا دنیا بھی ہو، لیکن علماء کی طرف رجوع کیے بغیر وہ اپنا کام نہیں کرتے ہیں. یہ بات ہم نے ساؤتھ میں دیکھی کہ عوام پر علماء کا اتنا کنٹرول ہے، اتنا کنٹرول ہے کہ اگر 10 ڈاکٹر یہ بات کہتے ہیں کہ آپ کو آپریشن کرنا ہوگا اور آپ کے آپریشن کا کوئی علاج نہیں، تو وہ مریض کیا کہتا ہے، ٹھیک ہے تمہارا ڈیسیزن سائٹ میں رکھو، میں ہماری مسجد کے فلاں امام صاحب یا فلاں مفتی صاحب یا فلاں حدیث پڑھانے والے استاد کے پاس جاتا ہوں، وہ میرے لیے 3 دن استخارہ کریں گے اور استخارہ کرنے کے بعد جو مولانا کی رائے ہوگی اس پر ہم عمل کریں گے. اگر انہوں نے کہا کہ نہیں آپ کے لیے آپریشن کرنے میں خیر ہے تو کراتے ہیں، اور اگر کہا کہ نہیں آپ کے لیے میرے اکارڈنگ مائی استخارہ آپ کے لیے مناسب نہیں ہے تو نہیں کراتے ہیں. یہ ایک مثال ہے جو میں آپ کو بتلانا چاہتا ہوں کہ بھائی علماء کا اپنے عوام کے اوپر میں کتنا کنٹرول ہونا چاہیے. خیر وہاں ملا علی قاری رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ وہ عورت آئی سوال کرنے کے لیے، ان کے بیٹھنے کی جو جگہ تھی حضرت حاتم اسم بیٹھ گئے اور بعد میں کہا کہ بھائی پردہ ڈالو اور اس کو وہاں پیچھے بٹھا دو. عربی کا مقولہ ہے کہ اشیا بشیا یوز کرو، ایک واقعہ دوسرے واقعہ کو یاد دلاتا ہے، ایک آیت دوسری آیت کی یاد دلاتی ہے. اب آپ کہتے ہوں گے یہ اتنے بڑے بزرگ ہیں، اس کے بعد بھی انہوں نے کہا کہ پردہ ڈالو. حضرت مولانا سید ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ، اور یہ حسن اتفاق ہے، ابھی میں حیدرآباد جی سے آیا، انہوں نے حیدرآباد کے ایک بزرگ کا واقعہ لکھا ہے اپنی تصنیفات میں کہ حیدرآباد میں ایک بڑے بزرگ تھے، ایک عورت ان کے پاس مشورہ کرنے کے لیے آئی. پھر مولانا لکھتے ہیں کہ وکان شیخن وکان شیختن، یعنی شیخ بھی بہت بوڑھے تھے اور سوال کرنے والی جو عورت تھی وہ بھی بہت بوڑھی تھی. تو جب وہ سوال کرنے کے لیے آئی تو شیخ نے فرمایا کہ پردہ ڈال دو، تو اس عورت نے کیا کہا کہ میں بھی بوڑھی، آپ بھی بوڑھے، پردے کی کیا ضرورت؟ تو کہا میں بھی بوڑھا تو بھی بوڑھی،
लेकिन अल्लाह के नबी की शरीयत अभी जवान है। तो मैं भी बूढ़ा हूं, आप भी बूढ़े हैं, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत जो है अभी जवान है। अरबी में किताब है क़िससुल मुतज़व्विजीन वल मुतज़व्विजात, ये शेख अबू तलहा पाकिस्तान के एक बड़े आलिम है, मदीना मुनव्वरा में रहते हैं, इनके दो बेटे वहां पढ़ते थे, अब तो चले गए मदीना मुनव्वरा। तो जब वो कोई नई किताब लिखते थे तो भेजते थे, कहते कि उनके बेटे वहां पढ़ते थे, उन्होंने ये किताब मेरे लिए भेजी थी क़िससुल मुतज़व्विजीन वल मुतज़व्विजात, उसमें जहां उन्होंने अबू हुरैरा का तज़किरा किया है रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, तो अबू हुरैरा के बाब में ये लिखा है कि वो हर फर्ज नमाज के बाद ये दुआ मांगते थे कि अल्लाह औरत के फितने से बचाना। तो उनके तलामिदा और शागिर्दों ने कहा कि आप इतने बूढ़े हो गए हैं, यानी फौक सबऊन सबईन, सत्तर से ज्यादा आपकी उम्र हो गई है और अब भी आप ये दुआ मांगते हैं। तो उन्होंने बड़ा अजीब जुमला कहा और वो किताब में मौजूद है। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा सिरतु शेखन कबीरन अलान, अब मैं बूढ़ा हो गया, वलाकिन हत्तलान अल इबलीस शाबुन, लेकिन कहते हैं कि शैतान जो है वो अभी तक नौजवान है, मैं तो बूढ़ा हो गया हूं लेकिन वसवसा डालने वाला जो शैतान है वो अभी तक नौजवान है। इसलिए कहा कि मैं हर फर्ज नमाज के बाद औरत के फितने से अल्लाह ताला की पनाह तलब करता हूं। खैर, तो जब वो पर्दा डाला तो वो औरत आकर के बैठी। अब अल्लाह का कहना है कि वो औरत बैठने गई, उसके अंदर में पांच विन यानी हवा निकल गई, और आप जानते हैं हवाएं क्लास में भी निकलती हैं, कभी सॉफ में निकलती हैं, स्विच में निकलती हैं, और कभी ऐसा मालूम होता है कोई कोई बॉम्ब फूटा है, तो कभी ऐसा होता है। तो उस अल्लाह की बंदी से वो हवा निकल गई तो आवाज निकल गई, लेकिन असल में देखना है कि ये हजरात अखलाक की कितनी बुलंदी के ऊपर में थे। तो उन्होंने तो सुना कि भाई इसकी जो है ये हरकत उससे हो गई, तो अब उन्होंने दिल में सोचा कि अभी अल्लाह की बंदी पूरे तौर पर अपनी बात नहीं कह सकेगी क्योंकि शर्मिंदा हो जाता है ना आदमी, तो कहा खजालत की वजह से शर्म की वजह से वो अपनी बात नहीं कह सकेगी। तो जैसे ही वो बैठी तो हजरत हातिम ने ये फरमाया कि बहन मेरी एक गुजारिश है, मेरी एक दरख्वास्त है, तो आप जरा उसको सामने रख करके बात करो। तो कहा जी हजरत क्या है, तो कहा मैं ऊंचा सुनता हूं, मुझे आवाज बराबर सुनाई नहीं देती, लिहाजा जो भी सवाल करना वो जरा जोर से बोलो। जब ये कहा ना तो कहा कि इत्मअन्नत कल्बुहा, उसके दिल को इत्मीनान हो गया कि वो जो हरकत हुई है उसकी आवाज हजरत ने नहीं सुनी। खैर, फिर उसने जोर से कहा, जो कहना था वो कह दिया। तो जो खादिम थे उन्होंने कहा कि बात हो गई, कहां हो गई। अब उन्होंने कहा कि देखो अभी नमाज का वक्त होने वाला है, तो अभी हम मस्जिद जाते हैं, तो तुम एक काम करो। कहा क्या काम करना है। कहा नमाज के बाद जब फर्ज नमाज हो जाए तो मस्जिद में ऐलान कर दूं कि आज सुबह से हातिम की कुव्वत समाअत मुतासिर हो चुकी हैं और वो अब आहिस्ता नहीं सुन सकते हैं, जोर से सुनते हैं, लिहाजा आइंदा कोई भी आदमी अगर मेरे पास सवाल करने के लिए आए तो जरा जोर से बोलें, आहिस्ता न बोलें। उस दिन से उनका लकब हो गया हातिम असम। तो फिर खादिम ने पूछा क्यों ऐलान करा। कहा हातिम के नाम के साथ असम का लकब लग जाए और मैं इसी नाम से मशहूर हो जाऊं, इसे मैं गवारा कर सकता हूं, लेकिन एक मुसलमान औरत को शर्मिंदा करना ये मुझे गवारा नहीं। देखो कितने यानी ऊंचे जज्बात हैं और कितने ऊंचे उनके ख्यालात हैं। मुल्ला अली कारी लिखते हैं रहिमहुल्ला मुंजु ज़ालिकल यौम, उसी दिन से उनका नाम क्या हो गया, हातिम असम। हालांकि हकीकत के एतबार से वो असम नहीं थे लेकिन अपने आप को बना लिया। तो ये जो कुरान मजीद की आयत करीमा है कि जिसमें लिबास के साथ तशबीह दी गई, तो उसमें एक वजह तो वो बता दी गई कि भाई उसका काम छुपाने का है, और एक वजह ये बताई गई कि उसके बगैर चारे कार नहीं। तीसरी बात उलमा ने लिखी है कि लिबास सर्दी में भी काम में आता है,
और गर्मी में भी काम में आता है, और सर्दी जो है वो नेमतों की जानिब इशारा है, और गर्मी जो है वो मुसीबतों की जानिब इशारा है। हमारे उस्ताद हजरत मौलाना सैयद मोहम्मद राबी अल हसनी नदवी हफिज़हुल्लाह ताला, जो हजरत मौलाना सैयद अबुल हसन अली नदवी रहमतुल्लाह अलैह के भांजे भी हैं, मौलाना खालिद सैफुल्ला साहब फरमाते हैं कि ये जो हमने पढ़ा है कि यक जान दो कालब, यानी दो ढांचे अलग अलग हैं लेकिन दोनों के अंदर में एक ही रूह चल रही है। अगर कहा ये अगर मुमकिन होता, शायर ने तो जिस एतबार से भी कहा हो, लेकिन अगर ऐसा कोई मुमकिन होगा कि दो बदन और उसके अंदर में एक रूह, तो अगर उसकी जिंदा मिसाल दिखना हो तो हजरत मौलाना सैयद मोहम्मद राबे साहब हैं। का बदन तो उनका है, बाकी रूह हजरत मौलाना सैयद अबुल हसन अली नदवी की दौड़ रही है, यानी दोनों में आपस के अंदर में इतना इत्तेसार और इतना इत्तेहाद। वो सीरत इब्ने हिशाम का सबक पढ़ा रहे थे, इसमें वो मशहूर वाकया है, सब जानते हैं इस सीरत का वाकया, मुझे तो उसका एक जुज बयान करना है कि वो कुफ्फार मक्का आए थे आपके पास, और आने के बाद आपके सामने उन्होंने तीन ऑफर की थी। उसमें उन्होंने पहले नंबर पर कहा था कि ये दावत का काम आप छोड़ दो, ये जो दावत का सिलसिला आपने शुरू किया इसको छोड़ दो, अगर आप इसको छोड़ते हैं तो हमारे पास तीन रास्ते हैं, अगर ये दावत के काम से आपका मकसद अरब की किसी हसीन और जमील औरत से निकाह करना है तो वो औरत भी आपके लिए हाजिर है, और अगर आपका इरादा लीडरशिप का है, बड़ा बनने का है। देखो बड़े बनने की बात आई, मुझे एक वाकया ये और याद आ गया, लेकिन असल तो हदीस समझाना है, लेकिन चलो उसको भी जिक्र करता हूं फिर ये उसकी तरफ जाता हूं कि इस वक्त एक माहौल, हर आदमी ये चाहता है कि मैं बड़ा बन जाऊं, कोई छोटा रहकर के जिंदगी गुजारना नहीं चाहता है। सुवरुम मिन हयात इत्ताबईन बहुत मशहूर किताब है अरबी जबान में, अद्दक्तूर अब्दुल रहमान राफत बादशाह हलब के रहने वाले थे, उसके बाद मदीना मुनव्वरा आए, सऊदी अरब में आए, अखीर में इस्तंबुल की तरफ हिजरत की, इस्तंबुल में उनका इंतकाल हुआ। उनके अरबी में बहुत सारी किताबें हैं, उनमें एक किताब है सुवरुम मिन हयात इत्ताबईन, उससे ये भी पता चलेगा कि आपस में उलमा का एक दूसरे पर एतमाद और एक दूसरे पर भरोसा और एक दूसरे के साथ आपस के अंदर में ताल्लुकियां, ये हजरत उमर इब्ने अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह का जमाना है, और हजरत उमर इब्ने अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह तो रहा करते थे दिमश्क के अंदर में, दो साल तीन महीने उनकी खिलाफत का जमाना है, और उस जमाने के जो खलीफा होते थे तो क्या ईरान और क्या इराक और क्या सीरिया और क्या हिजाज, सारा का सारा उनकी निगरानी में और उनके कंट्रोल के अंदर में होता था। तो हजरत उमर इब्ने अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह इनके मुस्तकिल एक तारीख है, यहां इसके बयान करने का वक्त नहीं, हदीस भी अभी थोड़ा सा उसके बारे में भी जिक्र करना है। तो हजरत उमर इब्ने अब्दुल अजीज का जमाना था, और हजरत उमर इब्ने अब्दुल अजीज जो है वो दिमश्क में रहते थे, तो बसरा के जो गवर्नर थे, उमर इब्ने अब्दुल अजीज तो खिलाफत के मकाम पर हैं और बसरा गवर्नर, गवर्नर तो खलीफा के मातहत में होता है, तो बसरा के जो गवर्नर थे आदी बिन अरतात, ये आदी बिन अरतात ने हजरत उमर इब्ने अब्दुल अजीज को खत लिखा, उस जमाने में यही वसाइल थे, खत लिखे जाते थे कि हमारी बसरा की सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस थे काजी उल कुजात, चीफ जस्टिस जो थे, आज उनका इंतकाल हो गया और हमने उनको दफन भी कर दिया, अभी सुप्रीम कोर्ट की चीफ जस्टिस की जो सीट है वो खाली पड़ी हुई है, तो अब किसको चीफ जस्टिस बनाया जाए, क्योंकि आप खलीफा हैं लिहाजा आपके साथ मशवरा करना है। तो हजरत उमर इब्ने अब्दुल अजीज को जब ये खत मिला, उन्होंने गौर से पढ़ा, उससे हमें यह भी पता चला कि एक आदमी दिमश्क में रहता है, वाकया बगदाद के एक शहर में बसरा में पेश आया, लेकिन हजरत उमर इब्ने अब्दुल अजीज की निगाह कितनी वसी थी कि इनको बसरा के एक एक आलिम के बारे में पता था। हमारा और आपका हाल क्या है कि भाई ये 5 किलोमीटर के एरिया में क्या हो रहा है हमें पता नहीं। अभी मैं वहां दूसरा भी एक मदरसा है, क्योंकि सिर्फ 24 घंटे भी नहीं रहे, कल असर के वक्त वहां पहुंचे, इसी वक्त 4:30 बजे
हैदराबाद के एयरपोर्ट पर लैंड हुए और अलमाहदुल आली पहुंचते पहुंचते 5:15 असर की नमाज मगरिब, फिर मगरिब के बाद से लेकर के 10 बजे तक मौलाना के साथ बैठे और उसके बाद फिर जो तालिब इल्म हमारे यहाँ पढ़े हुए हैं तो उनके घर चले गए। फिर फजर के बाद एक बयान था, फिर नाश्ता, अब उसके बाद एयरपोर्ट का, मैंने कहा यार एक दो दारुल उलूम तो दिखाओ ताकि कम अज कम देखें। तो वहां एक मौलाना आकिल हुस्सामी साहब का मदरसा है दारुल उलूम हैदराबाद, वहां गए तो वहां के जो मुफ्ती आजम थे उनके साथ मुलाकात हुई। वो तो बहुत बड़े आदमी थे अपने, तो तालिब इल्म हैं, तो ये बात वो बात। उस पर मौलाना मुफ्ती साहब ने कहा कि मुझे तो 30 साल हो गए लेकिन अफसोस कि मैं ये तेलंगू जबान का एक लफ्ज नहीं जानता, ये उन्होंने कहा। तो इस पर मैंने बहुत अदब के साथ कहा कि हजरत इस पर मुझे और आपको रोना चाहिए, आपने 30 साल यहां गुजार दिए, मकामी जबान आपने नहीं सीखी, आपकी इफ्ता से फायदा उठाने वाले 4 तालिबे इल्मा और मलियनों की तादाद में जो मुसलमान है आप उनको कैसे रहबरी कर सकेंगे, आपकी इसी दारुल उलूम हक्कानिया के जो इनको बानी कह लो, आया कि नहीं बानी तो नहीं, बानी तो और होंगे लेकिन आया कि नहीं मुजद्दिद तजदीद करने वाले हजरत मौलाना अब्दुल हक साहब उमर जी रहमतुल्लाह अलैह। जब मैं 1991 में गया पहली मरतबा साउथ अफ्रीका तो मैं तो आर्जी इरादे से गया था, हमारे एक साथी ने कहा था कि आप आ जाओ और 2-3 महीने देखो, लेकिन दो चीज आदमी राकशद यके आबो दाना यके खाके गोर, दो चीज आदमी को एक जगह से दूसरी जगह ले जाती हैं। तो जब मेरे सामने एक दो जगह आई तो मैंने कहा कि चलो यहां कोई बड़े आलिम हो तो मुझे बताओ ताकि मैं उनसे मशवरा करूं। उस जमाने में ये फोन वगैरह की इतनी सहूलतें नहीं थी और अपने तो मेहमान की हैसियत से गए थे, तो मुझे किसी ने कहा कि दरबन में शेखुल इस्लाम मौलाना हुसैन अहमद साहब मदनी रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा हैं मौलाना अब्दुल हक साहब उमर जी रहमतुल्लाह अलैह। तो मैंने कहा चलो फिर मुझे उनके पास ले जाओ, मैं अपने बारे में उनके साथ मशवरा करूं। तो फिर मैं गया एक तालिब इल्म के साथ, फिर बैठे थोड़ी देर, तो मैंने उनसे पूछा कि हजरत मैं एक मशवरे के लिए आपके पास आया हूं। तो कहा फरमाइए क्या है। तो मैंने बताया कि मैंने अशरफिया में पढ़ा, लखनऊ में पढ़ा, अब मैं रांझे में पढ़ा रहा था, इत्तेफाक से मैं यहां आ गया, तो मैं तो ऐसे ही आया था लेकिन अब एक दो जगह है मेरे लिए, तो मैं क्या करूं, मैं वापस चला जाऊं या यहां मैं रह जाऊं, आपकी क्या राय है। तो उन्होंने कहा कि मेरे दो मशवरे हैं आपके लिए, कहा अगर आपको यहां रहना है तो आप यहां रहें, कोई हर्ज नहीं, मेरी राय है कि रहें, लेकिन एक शर्त है आपके लिए उस सूरत में आप रहें। तो मैंने पूछा क्या शर्त है, कहा आप आज ही से अंग्रेजी जबान सीखना शुरू करें, अगर आपका इरादा अंग्रेजी जबान सीखने का है तो मेरी राय है कि रह जाओ, आपका फैज आलमी होगा, और अगर अंग्रेजी जबान सीखने का नहीं है तो कल टिकट बुक करा लो, नांदेड़ चले जाओ और गुजरात तक महदूद रह जाओ। तो उनके उस मशवरे ने मुझे बहुत फायदा पहुंचाया कि मैंने कहा चलो इंशाल्लाह मैं सीखूंगा अंग्रेजी जबान। तो फिर मैंने मेहनत की, तलमा के साथ बैठकर अंग्रेजी जबान में जो बयान करने वाले हैं उनकी कैसेटों को घंटों घंटों सुनकर, अब इस वक्त सूरत हाल ये है कि 2 घंटे अंग्रेजी में बयान करना हो तो कोई मुश्किल नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह, बल्कि किताबों के जो खत्म होते हैं बुखारी मिश्कात वगैरह तो वो अंग्रेजी में ही होते हैं। उसका फायदा क्या हुआ कि अब अगर मैं वो उर्दू ही में रहता तो मैं मदरसे की 4 दीवारी में रहता, कोई जानता भी नहीं, लेकिन अंग्रेजी इसलिए कि अब तो वहां शर्त है, किसी भी मस्जिद में आप बयान करने जाओ वो कहते हैं अंग्रेजी में हो तो भाई आई कैन मोस्ट वेलकम, और अगर अंग्रेजी नहीं है तो कहा आई एम वेरी सॉरी भाई, यानी मुसल्ली भी ये कहते हैं और वो पहले ही पूछते हैं कि बयान इन इंग्लिश और इन उर्दू, वो कहते हैं उर्दू में, तो कहा आप सुनो हम घर जाते हैं, और अंग्रेजी में हो तो उससे ये पता चला कि भाई कुर्बो जमार के जो इलाके हैं उन पर भी हमारी नजर होनी चाहिए, हमारा काम सिर्फ ये मदरसा की 4 दीवारी तक नहीं होना चाहिए, कुर्बो जमार के अंदर में कितने मौाक़े मिलते हैं। खैर तो हजरत उमर इब्ने अब्दुल अजीज ने अदी बिन अरकात को लिखा कि इस वक्त बसरा में 2 बड़े आदमी हैं, एक अयास इब्ने मुआविया है और एक कासिम बिन रबिया है, तो इन दोनों में से किसी एक को बना लो।
तो कहा मशवरा किससे करूं फिर, इसलिए कि ये तो दो हैं और दोनों आलिम हैं, तो ये थोड़ा होगा कि अयास को पूछूंगा तो वो कासिम के बारे में कहेंगे और कासिम से कहूंगा तो वो अयास के। लेकिन मेरे भाइयों, ये 14वीं सदी का वाकया नहीं, ये दूसरी सदी का वाकया है। तो अदी बिन अर्ताद ने दोनों को बुलाया, वो यहां बैठे जैसे मैं बैठा हूं, अयास को यहां बिठाया, कासिम बिन रबिया को यहां बिठाया रहमहुल्ला। इनके बड़े वाकयात हैं। कादी मुजाहिदुल इस्लाम साहब ने अपनी किताब इस्लामी अदालत के मुकदमे में भी इशारे किए हैं और हवाले दिए हैं कि ज्यादा तफसील देखना हो तो वो फयातुल आयान में देखो। अभी सबके बयान करने का मौका नहीं, जो मेन चीज है वो बतला देता हूं। तो अदी बिन अर्ताद बैठे, अयास को इधर बिठाया, कासिम बिन रबिया को इधर बिठाया। उसके बाद अदी बिन अर्ताद ने वो खत निकाला और कहा, देखो भाई, उमर बिन अब्दुल अजीज का खत आया है, सुप्रीम कोर्ट की चीफ जस्टिस की सीट खाली हो गई है और अभी इलेक्शन नहीं करना है, सिलेक्शन करना है, इंतखाब आयकन क्या है करना है। आप दोनों का नाम लिखा है तो अब आप दोनों में से किसी एक को जज बनना है। तो अयास ने, मुआविया ने क्या कहा कि देखो, मेरी एक राय है कि कोई भी काम करना हो तो बड़ों से मशवरा करना चाहिए। तो अदी बिन अर्ताद ने कहा, बहुत अच्छा। कहा, देखो, इस वक्त हमारे शहर बसरा में दो बड़े आदमी हैं, एक हजरत हसन बसरी और एक इमाम मोहम्मद बिन सिरिन। इमाम मोहम्मद बिन सिरिन का भी एक वाकया, लेकिन उसको भी छोड़ता हूं, टाइम नहीं अभी। तो कहा, ये दो आदमी बड़े हैं, हजरत हसन बसरी और इमाम मोहम्मद बिन सिरिन, इन दोनों को बुलाओ और वो दोनों जो तय करें, जैसे मसलन हमारे यहां कोई मामला हो, अब तो खैर हजरत मौलाना अब्दुल्ला साहब तो मरहूम हो गए, वरना ये कहा जाता कि भाई चलो ये किस्सा है, मुफ्ती अहमद साहब क्या फरमाते हैं, मौलाना अब्दुल्ला साहब क्या फरमाते हैं, ये दो बुजुर्ग जो तय करें उस पर फैसला होगा। तो कहा, ये दोनों से पूछ लो और वो दोनों जो फैसला करें उस पर अमल करेंगे। और अयास बिन मुआविया ये कहते हैं कि ये बात मैंने इसलिए कही थी कि इन दोनों के साथ मेरे ताल्लुकात थे लेकिन कम, लेकिन कासिम बिन रबिया के साथ ताल्लुकात ज्यादा थे। तो वो दोनों से जब पूछा जाएगा तो वो दोनों मेरा नाम नहीं लेंगे बल्कि किसका नाम लेंगे, कासिम का। तो इसका नाम आ जाएगा, आए क्या नहीं, जान बची लाखों पाए, अपनी जान छूट जाएगी, इसलिए कि काजी बनना कोई आसान थोड़ा ही है। मन जोई लकाजियन फकर जुबी हब गैर सिक्कीन, हदीस के अंदर में आता है। तो कहा, मैंने इसलिए कहा कि ये दोनों बुजुर्गों से पूछ लो। तो कासिम बिन रबिया ने कहा, जब अयास ने जब ये बात कही तो, कि अली एक मिनट ठहर जाओ, क्या इन्होंने जो बात कही कि कासिम बिन रबिया को अरे हजरत हसन बसरी और मोहम्मद इबन सिरिन को बुलाओ ताकि मशवरा किया जाए, तो जब उन्होंने मशवरा देने की बात कही तो कासिम बिन रबिया ने क्या कहा, किसी को बुलाने की जरूरत नहीं है, मैं अल्लाह की कसम खा के कहता हूं कि मैं चीफ जस्टिस बनने के काबिल नहीं। अगर मेरी कसम सच्ची है तो मेरी बात मानो, अगर मेरी कसम सच्ची नहीं तो मैं फासिक, और फासिक को काजी नहीं बनाया जाता है। देखो, 100 सोनार की और 1 लोहार की, उन्होंने बात खत्म कर दी। देखो, ये इसका नाम लेते हैं और ये इसका नाम लेते हैं। तो जब कासिम बिन रबिया ने कहा ये, तो अयास ने कहा कि नहीं, मेरी भी एक सुनो। तो अदी बिन अर्ताद ने कहा, भाई ये कब तक सुनता रहूंगा, अब आगे कोई डिसीजन लो। तो अयास ने कहा कि नहीं, असल में ये बड़े अक्लमंद आदमी हैं और उन्होंने अरबी पढ़ी है कि मनी बतला बली यतई नफकत इफ्तार बन हुमा, कि अगर दो मुसीबतें आ जाएं तो उनमें से आसान मुसीबत लो और बड़ी मुसीबत को छोड़ दो। अब उनके सामने दो चीजें थी, काजी बनना बड़ी मुसीबत, कसम खाना छोटी मुसीबत। कसम खा लिया, रात को 2 रकात सलात तौबा पढ़ के अल्लाह से माफी मांग लेंगे तो 5 मिनट होंगे सलात तौबा में, लेकिन 25 साल के लिए जान छूट जाएगी, इसलिए उन्होंने कसम खाई। तो अदी बिन अर्ताद ने कहा, जो आदमी इतनी बारीक बातों को समझ सकता हो वही काजी बन सकता है, उसी को काजी बनाया जाएगा, लिहाजा आज से आप ही को काजी बनाया गया। इस वाकया में मैं बतलाना क्या चाहता हूं कि देखो, ये इनका इतना अदब करते हैं और ये इनका इतना अदब आए के नहीं क्या करते हैं। तो खैर, मैं तो वो हदीस बयान कर रहा था, सीरत इब्ने हिशाम का तस्किरा कर रहा था,
मौलाना मोहम्मद रावी साहब का, तो वो कुफारे मक्का ने उनके सामने तीन बातें रखी कि बेहतरीन लड़की अगर हो तो वो आप इंतखाब कर लो, और अगर कोई पोजीशन आपको चाहिए, लीडरशिप चाहिए, उस पर मैंने ये वाकया सुनाया, तो लीडरशिप आपको हम इत्तेफाकी तौर पर, जैसे मैंने अभी कहा कि भाई कोई इलेक्शन करने की जरूरत नहीं, आपका सिलेक्शन कर लिया जाता है, मुंतखब आपको कर लिया जाता है, क्या आप पूरे मक्का के सरदार बन जाते हैं? और अगर आप सबसे ज्यादा माल वाले बनना चाहते हैं तो सारे मक्का में से माल कलेक्ट कर लें, कलेक्शन कर लें, चंदा कर लें, और जितना माल जमा हो सकता है वो सब जमा कर लें और आपको हम दे दें। तो जब ये तीन ऑफर उन्होंने रखी तो ये सब जानते हैं कि हदीस में आता है कि आपने सिर्फ एक जुमला कहा, और आपने क्या कहा, लव वदातु मुशम्स फी यमीनी, अगर तुम सूरज को मेरे दाहिने हाथ के अंदर में रखो, वल कमर फी यसारी, और चांद को अगर मेरे बाएं हाथ के अंदर में रखो, मा तरक तो हाजर अमरा, मैं इस काम को छोड़ने वाला नहीं। तो एक तालिब इल्म ने सवाल किया कि हजरत ये जो कहा आपने कि मेरे एक दाहिने हाथ के अंदर में सूरज रख दो, बाएं हाथ के अंदर में चांद रख दो, तो अभी मैं इस बात को छोड़ने वाला नहीं, ये मैं समझा रहा था लिबास के ऊपर में कि लिबास के अंदर में कितनी तशबीहात हैं। तो उसमें एक तो बताया कि लिबास के बगैर चारा नहीं, एक तो ये बताया कि लिबास का काम छुपाने का है, और एक का काम है कि लिबास गर्मी में भी साथ देता है और सर्दी के अंदर में भी साथ देने वाला होता है। इसलिए निकाह के बाब के अंदर में आप सब जानते हैं कि नेमतों के जमाने के अंदर में साथ देना ये भी बीवी ही का काम है, और तकलीफों के जमाने में काम देना ये भी उसी का काम है। ये तो एशियन माशरे की बात है, वेस्टर्न कल्चर में चली जाओ तो वहां ये बातें नहीं होती हैं। तो तालिब इल्म ने पूछा कि ये शम्स और सूरज के इस्तेमाल करने का मतलब क्या, तो उन्होंने फरमाया कि असल में शम्स जो है उसके अंदर में हरारत होती है, और चांद जो है उसके अंदर में बुरूदत होती है, इसलिए कहते हैं कि सूरज की गर्मी की वजह से जमीन फटती है, बीज निकलता है, और निकलने वाले बीज को ग्रो अप करना, उसको बड़ा करना, वो पौधा जो निकलने वाला है उसको बड़ा करना, तो ये बड़ा करने का जो काम है वो कहते हैं कि रात के निकलने वाले चांद की जब बुरूदत पड़ती है तो उससे वो बड़ा होता है, और जमीन के फटने की वजह से अंदर से आए कि नहीं पौधा निकलता है, तो सूरज में हरारत है और चांद के अंदर में बुरूदत है। आप ये फरमाना चाहते हैं हरारत के माने आते हैं तरहीब, और बुरूदत के माने आते हैं तरगीब, आप मेरे सामने दौलत के नक्शे ले आओ या मेरे सामने मुसीबतों के नक्शे ले आओ, लेकिन मैं इस काम को छोड़ने वाला नहीं हूं। तो जैसे यहां पर भी वो गर्मी और सर्दी का, वैसे वहां पर भी। अब असल बात की तरफ आते हैं कि हदीस में फरमाया कि इस उम्मत के जो उलमा है वो चांद की तरह है, तो अब सवाल पैदा होता है कि भाई चांद सितारों की तरह है, सितारों के साथ क्यों तशबीह दी गई? तो हमेशा एक बात आप सब जानते हैं, आपका भी काम पढ़ाने का, मेरा भी काम है कि नहीं क्या है, पढ़ाने का है, तो पढ़ने पढ़ाने की वजह से हमें और आपको मालूम है कि एक आयत को भी अगर समझना हो तो ये आयत करीमा कुरान मजीद के अंदर में कितनी जगह पर आई है, वो सारी जगहों को जमा करो, जमा करने के बाद बैक वक्त इसका मुताला करो तो उससे बात समझ में आती है। सिर्फ वही हिस्सा देखते हैं तो उसकी वजह से पूरी बात समझ में नहीं आती है। अब यहां भी कहा गया कि भाई मेरी उम्मत के उलमा चांद की तरह है, तो सितारों की तरह है, मुशब्बा आ गया, मुशब्बा भी आ गया, लेकिन वजह तशबीह क्या है? तो कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने सितारों के तीन काम बताए, ये सितारे के तीन काम है। कौन कौन से सितारों के तीन काम है? उसमें पहले नंबर पर फरमाया वज़य्यन्ना समा दुनिया बेमसाबिहा, तो सितारे का एक काम ये होता है कि आसमान इसकी वजह से रोशन हो जाता है। तो फरमाया गया कि वो शहर शहर नहीं जिस शहर के अंदर में कोई आलिम ना हो, उलमा उस शहर के लिए जीनत का काम देते हैं। उन इलाकों के अंदर में चले जाओ जिन इलाकों के अंदर में कोई आलिम नहीं है, तो अगर उस इलाके के अंदर में कोई आलिम नहीं है तो न वहां कोई जमाल के नक्शे हैं और न वहां कोई खूबसूरती के नक्शे हैं। उलमा ने लिखा है कि जब मदीना मुनव्वरा में मुसलमानों की तादाद 80 हो गई तो आपने मुसअब इब्ने उमर रदी अल्लाह तआला को भेजा। इससे उलमा ने इस्तिंबात किया
कि 80 आदमी के मुसलमान हो जाने के बाद आपने मुसब इब्ने उमेर को भेजा कि 80 आदमियों को कंट्रोल करने की जो सलाहियत है वो एक आलिम रखते हैं, ये तो मासिकल कलाम ले अजल ही है, लेकिन दलालतुन नस और इशारतुन नस और इस्तेज़ाउन नस से उलमा ने कहा कि हर ऐसी जगह जहां 80 मुसलमान हो, हर 80 मुसलमान पर एक आलिम का होना जरूरी है, तो ही वो कम्युनिटी कंट्रोल में रहेगी। अब आप अपने इलाकों के बारे में देख लो कि झुपड़पट्टियों के अंदर में क्या हर 80 के ऊपर में कोई एक आलिम है, आप देख लो। हमारा अंकलेश्वर का इलाका देख लो, ONGC का, कितने वहां मुसलमान है, हजारों की तादाद के अंदर में क्या वहां ये आदत को सामने रखा गया कि जहां 80 मुसलमान है वहां पर एक आलिम आ गया? नहीं जी। अच्छा, वक्त हो गया, मैंने तो अभी बात शुरू की थी। अच्छा, तो पहला काम ये बताया गया कि भाई वज़ैन समा दुनिया, मुस्तफ़ा सादिक राफ़ी की एक किताब है, यानी वहयुल क़लम है, लेकिन मौलाना ने फरमाया कि वक्त भी खत्म हो गया। अच्छा, दूसरे नंबर के ऊपर में कहा गया वो भी नज्म हुम यहतदून, सितारे का काम ये होता है कि लोग सितारे के जरिए से रास्ता पाते हैं। कदीम जमाने के अंदर में ये कोई हमारी कारों के अंदर में जो आला लगाया जाता है रास्ता बताने के लिए, कदीम जमाने में ये नहीं था, लेकिन समंदर के अंदर में चलने वाली जो बोटें चलती थी वो किसकी बुनियाद पर चलती थी? वो सितारे को देख करके कहते थे कि हाँ ये सितारा इधर गया चलो मशरिक में, ये इधर गया तो चलो मगरिब के अंदर में। तो जैसे सितारों के जरिए से राह मिलती है, उलमा का काम यह है कि अपनी सोसाइटी में, कम्युनिटी में, अतराब व जवानिब के अंदर में रहने वाले मुसलमानों के लिए वो सितारे का काम करें। एक सितारा लाखों को रास्ता बतलाता है। आलिम का काम ये होता है कि चार दीवारी में अपने आप को बंद न करें, बल्कि वो हजारों के लिए हिदायत का सबब बनने वाला हो। और तीसरे नंबर के ऊपर में क्या कहा, वजअलना रुजूम लिश्शयातीन, कि शैतान जब भी ऊपर जाने की कोशिश करता है तो सितारों के जरिए से उसको मारा जाता है, फेंका जाता है, तो शैतान की जानिब से उठने वाले जितने फितने हैं उन फितनों का मुकाबला करना ये भी उलमा ही का काम है। ये उलमा ही ये काम कर सकते हैं। अब कितने फितने उठ रहे हैं इस वक्त, मसलन अब मैं मौलाना खालिद सैफुल्लाह साहब के साथ बैठा हुआ था, अजान हो गई, हाँ बस अजान के साथ चलते हैं, तो उसमें वो फरमा रहे थे कि इस वक्त उम्मत के लिए जो तजदीदी काम है वो मुसलमानों की मुआशरत को थोड़ी सी सादगी के ऊपर में लाना, और खास तौर से मुसलमानों की कम्युनिटी में होने वाले जो निकाह है इनको थोड़े से सादगी पर, अगर कोई आदमी अपने गांव में ये काम कर लेता है तो इस वक्त का ये तजदीदी काम होगा, इस वक्त का ये तजदीदी काम होगा। उसमें फिर मौलाना ने खुद अपने यहां के शहर की मिसाल दी कि हमारे यहां मुसलमानों का हाल ऐसा है, अच्छा भी नाश्ता भी रह जाएगा, मैं बात खत्म करता हूं। उन्होंने ये फरमाया कि मुसलमानों का हाल यह है कि 5 घंटे के लिए, वहां शादी खाना कहते हैं, हमारे यहां हॉल कहते हैं, का शादी खाना यानी वो हॉल जो है वो 5 घंटे के लिए, वो हॉल का जो किराया है वो 3 लाख रुपये उसका किराया अदा करते हैं, 3 लाख रुपये उसका किराया अदा करते हैं। एक तरफ तो उनका ये हाल है, और कहा कि अब तो हम लोगों ने तरक्की करते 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 इतना इफ़रात हो गया कि लड़कों की जानिब से भी और लड़कियों की जानिब से भी मुतालबा किया जाता है कि अगर आपकी तरफ से वलीमा है तो वो मेन्यू भेजा जाता है कि इतने डिशेस आपको तैयार करना है। एक तरह का सालन पकाएंगे तो नहीं, 5-6 किस्म का सालन तैयार। और मौलाना ने फरमाया कि तकरीबन 3/4 का मतलब है कि एक एक शादी के ऊपर में कभी बाद मरतबा 75 लाख रुपये और कभी 80 लाख का खर्चा होता है। इस उम्मत के लिए शादी की बुनियाद पर 80 लाख के खर्चे की कैसे गुंजाइश हो सकती है, जबकि मुसलमान बच्चों की तरबियत के लिए पूरे शहर के अंदर में धन का एक भी मकतब नहीं है। मैं 4 घंटे तक बैठा था मौलाना के साथ, फिर मैंने मौलाना से कहा भी कि हमें क्या करना चाहिए इन हालात के अंदर में, तो उन्होंने 3-4 बातें बताई, मैंने उसको लिख भी लिया, लेकिन बहरहाल मेरा तो वक्त खत्म हो गया,
तो ये हदीस मैंने पढ़ी थी कि भाई हमें तीन काम करना है, एक तो हम हमारे शहर के लिए जीनत बन जाएं। शेखुल हदीस मौलाना मोहम्मद रजाज मेरी साहब थे, वो पूरे गुजरात की जीनत थे, जीनत थे पूरे गुजरात। वो जहां से गुजर जाते थे आया क्या नहीं परवानों की तरह लोग उनके ऊपर में गिरते थे, ये है जीनत। और उसके बाद दूसरे नंबर के ऊपर में वबिन नजम हुम यहतदून, ये देखा कि तिर्मिजी का सबक बुखारी का सबक छोटे छोटे काम में लोग मशवरे के लिए आ रहे हैं, अवाम के साथ इतना उनका कितना रब्त था। अब सबक हो रहा है तिर्मिजी शरीफ का और एक साहब करोड़ के आए अपने बच्चे को लेकर तिर्मिजी शरीफ के सबक में, मैं दूसरे नंबर पर बैठता था पहले मौलाना याकूब अशरफ, तो हजरत ने कहा भाई आप क्यों इतने दूर से आए, उस जमाने में ये थोड़ी गाड़ियां थी बेचारे ट्रक में बैठ के कैसी तकलीफ से। कहा ये बच्चा बहुत बीमार रहता है, तावीज लेने के लिए आया। तो मौलाना याकूब अशरफ साहब थे तो कहा भाई ठहर जाओ पहले इन बिचारे की मदद कर लो, तो एक तावीज दिया। फिर उसके बाद कहा इसकी बहन भी बीमार रहती है, चलो दूसरा भी तावीज दिया। कहा इसकी मां भी बीमार रहती है, तीन तावीज बना करके दिए। कहा फिर मैं दुआ भी करूंगा तुम्हारे लिए। अच्छा इतनी बात की, जहां कहने की बात होती तो कह भी देते थे लेकिन आया क्या नहीं अच्छे तरीके पर प्यार मोहब्बत। कहा देखो ये छोटा बच्चा है अभी बालिग नहीं है, कोई हर्ज नहीं, लेकिन क्या फरमाया कि ये जो घुटना जो है वो हमारे यहां सतर में दाखिल है भाई, तो आइंदा जब आप इस बच्चे को लेकर के आए तो ये चड्डी पहना करके ना आए, जरा इजार पहना करके आए ताकि इसको सतर छुपाने की आदत बचपने से हो जाए, वरना फिर आया कि नहीं उसमें बेहयाई की आदत हो जाएगी। तावीज भी दे दी और तावीज देने के साथ नसीहत भी कर दी। तो भाई ये काम करने का है, उन्होंने इतना सिखाया कि भाई तालीम, मैंने कल भी अशरका में बयान किया सुबह में, मैं गया तो मैंने कहा ये तो सबक का वक्त है, लेकिन अक्सर अपने विचारे अपने पास पड़े हुए हैं। मैंने कहा मौलाना हबीबुर रहमान साहब, तो कहा ने उनको मना किया है कि आप तीसरे घंटे में आए, वो नहीं आएंगे, लेकिन आप बयान करें यहां दो घंटे तक और सबक जो है वो 8:45 के बाद शुरू होगा। तो वहां मैंने बताया कि शेखुल हदीस मौलाना मोहम्मद रजाज मेरी साहब नवल्लाह मरकदह न बुखारी में लंबी तकरीर करते थे न तिर्मिजी में, उनकी तकरीर की वजह से तना मेदा मकबूल नहीं हुए, लेकिन इनकी रूहानी तवज्जो ने लोगों को कहां से कहां पहुंचा दिया। उनकी तवज्जो तकरीर लंबी नहीं करते थे, हदीस आई तर्जमा किया, कोई एक दो बात बताने की हो तो बता दी, फिर कहते हैं आगे चलो, लेकिन उनकी निगाह जो है एक किमियाई असर थी कि पत्थर पर पड़ जाए वो भी हीरा बन जाता था। मैंने ये थोड़ी सी बेअदबी कर ली आप हजरात के सामने, गुस्ताखी का मामला किया, लेकिन आप मुझसे ना पूछें, मैं इसलिए कि ये गुस्ताखी करवाने वाले मौलाना जुनेद साहब हैं, उन्होंने कहा, इसलिए मैंने ये चंद बातें कह दी। अभी तो मैंने बात शुरू की थी लेकिन वक्त ख़त्म हो गया, बस अल्लाह ताला मुझे भी तौफीक अता फरमाए आपको भी, और मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। अकरमकुमुल्लाह कमा अकरमतुमुना व शर्रफ़तुमुना कमा शर्रफ़तुमुनी व अज़्ज़मतुमुना कमा अज़्ज़मतुमुनी व बज्जलतुमुकुम कमा बज्जलूनी। आपने मेरे साथ इज्जत का मामला किया, हल जज़ाउल एहसान इल्ला एहसान, अल्लाह ताला आपके साथ भी इज्जत का तआज़ीम का और तौक़ीर का मामला फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। नहीं पहुंच पाए।